जी दोस्तों, अपने 26 नंबर जोड़े के बच्चे का शौक करवा रहे हैं। उम्मीद है कि दोस्तों को पसंद भी आएगा। और बच्चे की अख का शौक करने हैं जी। पल्ले का शौक करो जी। मैं जितने बच्चों का शौक करवावांगा यदि वजह दस ओदी बगल ते दोस्तों ने ज़रूर ख्याल करना। पल्ला और बगल यदि भी 10वीं करनी है जे मुकम्मल पूरी नहीं हुई। एक